इस वक्त हम हेड सदनाई के इलाके में हैं, अड्डा बुसी। तो ये आप देखें मेरे सामने बिल्कुल ये सारा पानी है, तकरीबन 7-8 फुट पानी होगा। जी असी इत्थे 2-3 दिन तो फसे सी और भाई होरी साढ़े वास्ते और साढ़े लवा यकीन वास्ते ना खाना लैके आया जी। बहुत शुक्रिया जी, मेहरबानी। रेस्क्यू की टीम साढ़े वास्ते जी खाना लैके आई है, असी इन्हां दा शुक्रिया अदा करने जी, मेहरबानी। इन्होंने, इन नौजवानों ने, ये पूरी टीम आप देख रहे हैं, इन्होंने 250 लोगों को यहाँ से कल रेस्क्यू किया है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दुल रहमान अनवर। मैं आपको पाकिस्तान दिखाता हूं, पाकिस्तान की खूबसूरती भी दिखाता हूं, पाकिस्तान के खूबसूरत लोग भी दिखाता हूं और पाकिस्तान के खुशहाल लोग भी दिखाता हूं। आज मैं आपको पाकिस्तान ही लेके जा रहा हूँ, पंजाब लेके जा रहा हूँ। और पंजाब के लोग इस वक्त किस आफत में हैं, किस मुसीबत में हैं, मैं आपको वो दिखाने जा रहा हूँ। दिखाने का मकसद किसी की दिल आज़ारी नहीं है या शो ऑफ करना नहीं है। दिखाने का मकसद ये है कि हम इस वक्त पाकिस्तान के लोगों के साथ खड़े हों। उनको हमारे साथ की ज़रूरत है, हमारे ताउन की ज़रूरत है और हमारी दुआओं की ज़रूरत है। मैं इस वक्त जा रहा हूँ पीर महल से आगे हेड सदनाई के इलाके में, जहाँ पे बहुत सारे देहात इस वक्त पानी में डूब चुके हैं। 10 से 12 फुट तक पानी देहातों के अंदर जा चुका है। लोग बेघर हो चुके हैं और अपना माल मवेशी लेके, घर का सामान लेके रोड पे आकर बैठ चुके हैं। और वो लोग इस वक्त हमारे ताउन के मोहताज हैं। उनको खाने की ज़रूरत है, राशन की ज़रूरत है, नकदी की ज़रूरत है और उनको अपनी बहाली के लिए एक अमाउंट की ज़रूरत है जो गवर्नमेंट को चाहिए कि उनको बहाली देने में अपना किरदार अदा करें। तो हम जाके आपको दिखाएंगे कि इस वक्त उन देहातों की क्या सूरत हाल है, मेरे पाकिस्तान के, पंजाब के गाँव इस वक्त किस सूरत हाल में हैं, लोग किस आजमाइश में हैं। अल्लाह ताला उनके लिए आसानी करें। बहुत सारे दोस्तों ने हमारे साथ इस मामले में ताउन किया है, हम भी हस्ब तौफीक आपका ताउन उन लोगों तक पहुँचाएँगे। तो जिन अहबाब ने ताउन किया है उनका बहुत शुक्रिया। जो करना चाहते हैं वो हमसे रब्ता करें। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। मैं इस वक्त तोबा से रजाना रोड पे हूँ। ये रोड आपको कमालिया भी लेके जाएगा, चीचावतनी लेके जाएगा। जीटी रोड है, सादगाबाद तक, कराची तक आप इस रोड से जा सकते हैं। मैं पीर महल कलमा चौक पहुँच चुका हूँ। कलमा चौक से अब यहाँ हमारे दोस्त आएंगे और उनके साथ हमने आगे जाना है अड्डा बुसी, सैलाब से मुतासर इलाकों में। सॉरी दोस्तों, ये कलमा चौक नहीं था, ये अल्लाह चौक था। ये अल्लाह वाला चौक था। तो अल्लाह वाला चौक से मैं अब जा रहा हूँ कलमा चौक। कलमा चौक वो दोस्त खड़े हैं जिनके साथ हमने आगे जाना है। शहजाद भाई, मौसम बड़ा खुशगवार है, बारिश का मौसम है, लेकिन अल्लाह ताला इस बारिश को ऐसे इलाकों में ले जाए जहाँ इसकी ज़रूरत है। यहाँ पे बेचारे पहले लोग पानी में डूब रहे हैं। बहरहाल अल्लाह ताला रहीम व करीम है। अस्सलाम वालेकुम जी। माशाल्लाह। चलो जी, हमारे दोस्त हमें मिल गए।
इस वक्त हम हेड सदनाई के इलाके में हैं, अड्डा बुसी। तो ये आप देखें मेरे सामने बिल्कुल ये सारा पानी है, तकरीबन 7-8 फुट पानी होगा, इतना ही है ना, 7-8 फुट पानी है। और इस पानी के अंदर फसल है, चावल की फसल है, कमाद की फसल है और चरी भी नज़र आ रही है। यानी कि उससे आप हिसाब लगा लें, कमाद की फसल है वो नज़र नहीं आ रही, चावल नज़र नहीं आ रहे और चरी वो नज़र नहीं आ रही। तो पानी कितना यहाँ पे गहरा है। तो इसके अंदर जो घर थे वो बिल्कुल ख़ाली हो चुके हैं, लोग सामान लेके अपना मेन राहों पे आ चुके हैं। और इसके बिल्कुल सामने एक नहर है और वो नहर इस वक्त तो खाली है और वहाँ पे लोगों ने अपनी मदद आपके तहत मजबूत बंद बांधे हुए हैं। तो अल्लाह करे वो बंद ना टूटें और खुदा न खासा वो टूटते हैं तो ये पानी आगे जाएगा। बहरहाल जी बहुत ज़्यादा नुकसान है लोगों का, लेकिन जानी नुकसान तो नहीं है, वो बिल्कुल ना होने के बराबर है ही नहीं, बल्कि क्योंकि बर वक्त लोगों को इतला कर दी गई थी और लोग अपने आप को रेस्क्यू करके खुद सेव करके निकल गए थे। लेकिन बहरहाल जितना सामान लोग कैरी कर सके उन्होंने कैरी किया, उठाया है। लेकिन बहुत सारा सामान अभी घरों के अंदर मौजूद है और घर भी यहाँ पे मोस्टली ज़्यादा कच्चे हैं और कच्चे घरों में पानी खड़ा हुआ है। तो वो कच्चा घर और पानी, मतलब वो पानी उसको कमज़ोर करता है, उसकी बुनियादों को, दीवारों को। तो बाद में बहरहाल इनको फिर असर नौ दीवारें वगैरह, घर वगैरह तमीर करने पड़ेंगे। अल्लाह ताला इन लोगों को किसी बड़ी आफत से, नुकसान से महफूज फरमाए। तमाम लोग इन लोगों के साथ खड़े हों, ताबुन करें। ये हमारे मुसलमान भाई हैं, इंसान हैं और इस वक्त आपकी मदद के मुंतज़र हैं। हम इस वक्त 1112 के साथ जा रहे हैं। ये सारा पानी जो आप देख रहे हैं दरिया रावी का पानी है और यहाँ पे 6-6, 7-7 फुट पानी है और ताहद निगाह पानी है। तो यहाँ अंदर गांव है, 742 है और 735 वगैरह। तो उन सारे देहातों में लोग हैं, उनको राशन की ज़रूरत है, खाने की ज़रूरत है। फ़िलहाल तो हम यहाँ पे विज़िट करने आए हैं कि यहाँ के लोगों की ज़रूरियात क्या हैं। तो वो इंशाल्लाह कल हम इनकी ज़रूरत की चीज़ें, राशन, पका हुआ खाना वगैरह सारा इंशाल्लाह इनके लिए लेकर आएंगे। तो ये बहुत बड़ी एक इबादत है इंसानों की खिदमत करना। ये हमारे रेस्क्यू वाले भाई ये दिन रात 24 घंटे इधर मौजूद हैं, 24 घंटे दिन रात एक किए हुए हैं। ये कौम के हीरो हैं, कौम का रोशन चेहरा है और हमारे माथे का झूमर हैं, इंसान दोस्त हैं। अपनी जानों की परवाह किए बगैर पानियों के अंदर 24-24 घंटे गुजारना, दिन रात गुजारना, ये बहुत मुश्किल काम है। तो ये देखिए सारे घर जो है वो पानी में डूबे हुए हैं, सारे घर, इनका सारा घर ज़ेरे आब आ चुका है। अंदर जो भी गल्ला वगैरह सारा कुछ, मतलब वो बिल्कुल ना काबिल इस्तेमाल है, ना खाने के काबिल है। ये देखिए सारे घर, ये गाई शाह बस्ती है। तो यार समझ नहीं आ रही इतना पानी आ कहां से गया, इतना ज्यादा पानी यार, इतना ज्यादा पानी। ये हमारे साथ बशारत भाई मौजूद हैं, हाफिज बशारत साहब। इन्होंने हमें पीर महल से यहाँ पर हमारे साथ आए हैं। तो इनका भी बहुत शुक्रिया, सारा दिन हमारे साथ उन्होंने गुजारा है। अल्लाह ताला ये भी इनका वक्त कबूल करे। तो ये भी हमारे साथ है बेसिकली, इंशाल्लाह हम इनके साथ ही यहाँ पे जो भी तकसीम करेंगे खाना वगैरह वो उनके साथ ही इंशाल्लाह होगा जी। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ 2-3 ਦਿਨ ਤੋਂ ਫਸੇ ਸੀ ਔਰ ਭਾਈ ਹੋਰੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਲਵਾ ਯਕੀਨ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਖਾਣਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਰੈਸਕਿਊ ਦੀ ਟੀਮ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜੀ ਖਾਣਾ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਜੀ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ। हम ਇਹ ਟੁਕੜਾ 57/2 ਜੀ।
हमने भी इन देहातों का, बस्तियों का विज़िट करना था, क्योंकि हमने भी यहाँ पे खाना वगैरह, राशन वगैरह तकसीम करना है। तो ये रेस्क्यू 1112 की टीम, इन्होंने हमें वहाँ से बस्ती गाई शाह नहर के ऊपर से हमें लिया यहाँ पे, और बड़े अच्छे तरीके से यहाँ पे सेवली हमें पहुँचाया है। और लोगों का भी कहना है, इनका भी ये कहना है कि जिन लोगों को ये रेस्क्यू कर रहे हैं, ये 24-24 घंटे यहाँ पे काम कर रहे हैं, दिन रात की परवाह किए बगैर, और गर्मी बहुत ज़्यादा है उसकी परवाह किए बगैर ये अपना फ्रीज़ा अंजाम दे रहे हैं। ये लोग कौम के असल हीरो हैं और हमारे माथे का झूमर हैं, और इंसान दोस्त हैं। अल्लाह ताला इनकी एक कोशिश कबूल करे। तो अभी ये भाई हमारे साथ ये खाना इन्होंने देना था, इनकी फैमिली यहाँ फंसी हुई है। ज़ाहिर बात आप देख सकते हैं कि बंदा इस पानी में कहाँ निकल सकता है, तो ये खाना इनको देने आए हैं। तो ये कश्ती इनको यहाँ पे लेके आए, ये खाना इनको सर्व कर रहे हैं। और मैं ये भी बात यहाँ पे आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि जिसने खाना कंट्रीब्यूट करना है, तो जब आप अड्डा बुस्सी से पीछे देखेंगे तो बहुत सारे लोग वहाँ पे अपनी झोंपड़ियाँ वगैरह, चारपियाँ लेके बैठे हुए हैं। वो खाने वाले नहीं हैं, और ना वो मुस्तहिक है, ना वो मुतासरीन में है। मतलब वो आदी लोग हैं जिनका ये प्रोफेशन है और प्रोफेशनल तरीके से वो मांगते हैं। तो जिसने खाना डिस्ट्रीब्यूट करना है या कोई राशन डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो ये रेस्क्यू 1112 की टीम मौजूद है। हाँ, तो जिन्होंने सिर्फ नंबरबाजी करनी है या जिन्होंने सिर्फ फोटो सेशन करना है ना, वो सिर्फ उनको बार बार ही सर्व करके चले जाते हैं। जिन्होंने हकीकी लोगों तक आना है, वो हमारे रेस्क्यू वाले हैं माशाल्लाह, यहाँ पे मौजूद हैं। ये ज़हीर भाई मौजूद हैं, इनकी पूरी टीम यहाँ मौजूद है। ये देखें, आपको यहाँ अंदर तक लेके आएंगे, ये जंगलात में जहाँ कितना कितना पानी खड़ा हुआ है। तो यहाँ पे असल मुस्तक लोग बैठे हैं जो घरों से बाहर नहीं बेचारे निकल सकते। तो यहाँ तक उनको खाने की ज़रूरत भी है, राशन की ज़रूरत भी है। आप देखें, ये पानी उतरते उतरते मेरे ख्याल में ज़हीर भाई कम से कम 2 दिन हफ्ते तो लग जाएंगे सारा मामला होता है। 10 दिन, कम से कम 10 दिन का ये जो है वो टाइम है। तो इतने दिन ये कैसे आएंगे? ज़्यादा कश्ती 24 घंटे चलना लाना तो एक मुश्किल काम है। तो अंदर तक खाना पहुंचाएं, राशन पहुंचाएं, ताकि ये लोग बेचारे सुकून अमन के साथ खाना वगैरह खा सकें। ये आप देख रहे हैं घर आपको नज़र आ रहे होंगे, बस्ती शावल शाह कहा जाता है इसको। तो यहाँ से रेस्क्यू वालों ने कल 250 अफराद को निकाला है। तो हमारी आप इज्तिमाई तौर पे सोच देखें, इन्होंने कहा कि हमने इनको वार में किया, काशन भी दिया है 5-6 दिन पहले, यहाँ से आप निकल जाएं, पानी आ रहा है। बहरहाल घर को छोड़ना मुश्किल भी है, लेकिन जान बचाना तो मेरा ख्याल घर से भी ज़रा ज़रूरी है। तो इन्होंने, इन नौजवानों ने, ये पूरी टीम आप देख रहे हैं, इन्होंने 250 लोगों को यहाँ से कल रेस्क्यू किया है, जो कि बहुत बड़ी बात है। 250 अफराद, मुंह से कहना आसान है। और हम ये बोर्ड देख रहे हैं और ये सफ़र देख रहे हैं। पानी का बहाव यहाँ से बहुत तेज़ है। अभी वीडियो में आपको नज़र नहीं आ रहा होगा, लेकिन पानी का बहाव इस तरफ बहुत ज़्यादा तेज़ है। तो पानी की इस रफ्तार में और इस फ्लो में 250 बंदे को लेके जाना बहुत मुश्किल काम है। ये वाक़ईतन बहुत बड़ी कुर्बानी है। तो हम इस वक्त बस्ती रांझियाँ वाली में मौजूद हैं। ये सारे रांझे खड़े हुए हैं माशाल्लाह। तो ये इस बस्ती में इर्द गिर्द आप देखते हैं पानी का फ्लो बहुत ज़्यादा, पानी का प्रेशर बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी ये अपने घरों में बैठे हुए हैं। तो खाने पकाने का सिस्टम कोई नहीं है, निज़ाम कोई नहीं है, दुकान शुकान यहाँ पे कोई नहीं है। तो इनसे पूछते हैं कि ये इतने दिनों से, कितने दिन हो गए था? 3-4 दिन से क्या खा रहे हैं? मतलब क्या सर्वाइव कैसे कर रहे हैं? कोई थोड़ा बचा हुआ खाना अगर किसी के घर में मिलता, कोई चीज़ यहाँ पे नहीं मिल रही। सारे बंदे जो हैं यहाँ पे खड़े भूखे। अगर हम अपने घर बार छोड़ के जाएं तो यकीन करें, अल्लाह पाक की कसम है, रात यहाँ पे आके लोग दाने लुकाने लगे। इधर उधर से तकरीबन चोर हैं, हमें नहीं पता चलता। हमारे वो इधर अगर आप के कैमरा इतने तक नहीं पहुँचोगी, तमाम बंदों के वो देखें बिस्तरे ऊपर पड़े हुए हैं। और यहाँ पे रात को हम बहुत ही भूखे हैं। नहत हम आप सबको, अगर कोई NGOs है या कोई हुकूमत वगैरह या रेस्क्यू वगैरह, यहाँ पे हमारे 3, एक मैं था, 1-2 ये मेरे भाई थे। रात को हम खाना लेने जा रहे थे, यहाँ पे हमारी जो ट्यूब है ना वो उससे हवा निकल गई। और सुबह सुबह हम मेहरबानी करते हैं सर की, इन्होंने आके हमें निकाला है वहां से। अभी वो कलेक्टर रेस्क्यू 112 ने हमारी चीखो पुकार अच्छा आया, और हम बहुत ही शुक्रगुजार है कि इन्होंने हमारी जान बचाई है। हमारी वालदा साहब खड़ी है, ये बिल्कुल भूखे, ये देखे, और हम बिल्कुल भूख से निडाल हैं। हम आपसे अपील करते हैं कि हमें हमारे लिए कोई राशन वगैरह का इस्तेमाल करें।
हम मजबूर हैं, हम निकल जाते हैं, लेकिन ये देखें हमारी बस्तियां में यही लोग मौजूद हैं, कुछ पीछे से आ रहे हैं, इतने मजबूर हैं। ये हमारा इलाका बहुत बैकवर्ड एरिया और यहाँ पे चोरों कारी बहुत ज्यादा होती है। हाँ, बहुत दोस्त कहते हैं ना कि जो जी पूरे गांव में सारे लोग बैठे हुए हैं, रेस्क्यू ने किनको रेस्क्यू किया है, फिर वो तो पानी में बैठे हुए हैं, उनका अपना घर है, ये है वो है। तो ये उनके लिए जवाब है कि ये अपने घर छोड़ते क्यों नहीं है। अगर घर छोड़े तो इनका घर कोई नहीं छोड़ता। अगर ये कल इंशाल्लाह हमने आपकी बस्ती को देखा है, आपके मसाइल हमारे मसाइल हैं, एक मुसलमान का मसला पूरी उम्मत का मसला होता है। तो ये सर ज़हीर साहब हैं और ये नदीम हैदर साहब हैं इंशाल्लाह। तो हम कल इनके साथ ही आपके लिए तैयार राशन भी इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से लेके आएंगे और कुछ दिनों का पैक करके भी लेके आएंगे, क्योंकि पानी काफ़ी देर खड़ा रहेगा ना। इंशाल्लाह पैक करके भी लेके आएंगे। ये माएँ हमारी माएँ हैं, ये बहनें हमारी बहनें हैं, आप हमारे भाई हैं, आप पाकिस्तानी हैं, इंसान हैं, मुसलमान हैं। तो आपको बचाना, आपके मुंह में लुकमा डालना, ये हम इबादत समझते हैं। ठीक है, हम सबको एक दूसरे के साथ खड़ा होना होगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, रेस्क्यू 1112 जिंदाबाद।